Hi, so summers are here in London and we got this Amazon based fan and मैंने इसको असेंबल करना स्टार्ट किया और फिर मेरे को फिगर आउट हुआ कि मैंने एक गड़बड़ कर दिया तो मैंने वापस से पूरा रीअसेंबल किया। तो मैंने सोचा एक वीडियो रिकॉर्ड कर लूँ फटाफट से। तो अगर आपके पास भी ये वाला फ़ैन है तो लेट्स सी। तो फर्स्ट यू गेट दीज 2 पार्ट्स। तो मैनुअल पढ़ के करा मैंने एक्चुअली, मैंने सोचा था कि मैं बिना मैनुअल पढ़े कर लें मैं प्रो, बट नहीं, मैनुअल पढ़ना पड़ा। सो यू नीड दीज 2 एंड दीज गोज लाइक दिस एंड ये आपका बेस है। बेस के बाद है दिस गाय। सो ये आपका मेन स्टैंड है। सो ये इसके ऊपर लगेगा जैसे, एंड आपके पास 4 स्क्रूज होंगे जिसको यहाँ रख के ऑन सर्कल्स आपके पास ये 4 स्क्रूज होंगे। 4 स्क्रूज के ये 2 लगा के आपको इसके ऊपर लगाना है। सो फर्स्ट पहले थोड़ा हाथ पे टाइट कर लो, मेक श्योर दे आर रोटेटिंग। आफ्टर दैट ये स्क्रू ड्राइवर सेट में आता है। सो इट्स लाइक दिस। सो इससे सारे स्क्रूज को और टाइट करें। सो ये जब हो जाएगा तो दिस विल लुक लाइक दिस। सो मेक श्योर ये इसके ऊपर हो। इसी की वजह से मुझे पूरा अनबॉक्स करना पड़ा वापस से। सो सॉरी, अनअसेंबल करना पड़ा। तो ये ऊपर रहना चाहिए। देन आपको ये आएगा। सो ये बस कुछ नहीं करता है। अरे यार पैसे गड़बड़ हो गए। नहीं अभी नहीं हुई। सो ये खोलो। तो ये केयरफुल, इसको पकड़ के रख के खोलना पड़ेगा। 2 मिनट में ये करके। कुछ नहीं करना था, ये निकाल के आई हैड दिस ये जस्ट कवर करने के लिए स्क्रूज। सो दिस इज इट। देन हमारे पास मेन मशीन आएगी। इस मशीन को इसके ऊपर लगाना है यहाँ। अब इसके बाद बहुत कम स्टेप्स रहते हैं, ईजी पीस। तो आपको चाहिए जाली। सो सबसे पहले लगेगी ये वाली जाली। यस। सो आउच। तो आपको ये करना है। तो ये आपका फैन है। तो आपको पहले ये वाला चाहिए। Step 1, I need to add it here. And this guy. So ऐसे white color में protection में लगा device. ये यहाँ लगा के मैंने देखा कि ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा वाला था तो मैंने सब बना दिया अपनी नाम के दोबारा। सो अच्छे से तो यहाँ पे बना हुआ है लॉक एंड ओपन वाला, लूजन एंड टाइटन। सो जस्ट मेक श्योर इट्स वेरी टाइट। गुड जॉब। आफ्टर दैट यू नीड योर अंडर, I mean हार्ट, this loosen। ये पूरा अंदर चला जाएगा, स्क्रू बाहर दिखेगा। Then you need this black guy, you need to put it here। पंखा घूमने लगेगा, आपको दोनों को ऑपोजिट डायरेक्शन में है। मेक श्योर इट्स राइट। देन यू नीड दिस फाइनल जाली। सो इसका पहले ये बेस हो गया, यहाँ लगाओ एंड देन क्लिप्स टाइप। तो ये क्लिप्स सारे बाहर आ जाएंगे पहले, फिर आपको बंद करना। हेयर क्लिप जैसा होगा। लास्ट के लगाने में थोड़ा एनर्जी ज़रूरत है। Yeah, this is a fan ready. So let's test it out. Something bola कुछ भी। Let's make sure everything is good. Looks good. But let's test it out. When you're testing it out, please do not let it face you. ताकि अगर उड़ के कुछ आया भी तो फिर आ जाए। Safety. Moment of truth. Scared. हाँ। Started working. Nice. मस्त है ये, बट इसका रोटेशन वगैरह ऑफ करना पड़ेगा। ये गाइस
या इट्स वर्किंग. बट रोटेशन कैसे ऑफ करते हैं इसका? कैन समबडी टेल मी? इज दिस? दैट्स द रोटेशन. दैट्स इट. So in short, it works. Figured out the oscillation bit as well. So आपको पीछे जो knob है, if you pull it up, the oscillation stops. If you pull it down, oscillation starts. Let it go back and just pull this guy up, and then it won't oscillate. Yeah. इंडिया में हम लोग एसी को थोड़ा सा फॉर ग्रांटेड ले रहे थे, तो यहाँ फ़ैन अच्छा लगने लग गया है. यहाँ एक ज़माना आएगा कि कूलर स्टार्ट हो रहा होगा. सो इंडिया आ गया, यूके से इंडिया आ गया.